आज हम बनाना सीखेंगे प्लेन डोसा और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा टिप्स और ट्रिक और साथ में इसी बैटर से आज मैं आपको रवा डोसा बनाकर दिखाऊंगा यानी कि सूजी का डोसा। आइए फिर शुरू करते हैं बनाना। यहाँ मैंने दाल और चावल पहले से तैयार करके रखे हुए हैं। ये मेरे पास है चावल, इन्हें सोना मसूरी चावल भी कहते हैं, कुछ लोग इन्हें परिमल चावल भी बोलते हैं। ठीक है, 1 कप है भरकर। इसके साथ ही मैं ले रहा हूँ यहाँ पर उड़द की दाल बिना छिलके वाली, जो कि है यहाँ पर 1/4 कप। और इसी के साथ हमें आवश्यकता पड़ेगी चने की दाल की, वो भी मेरे पास 1/4 कप है। और हम लेंगे यहाँ पर मेथी दाना 1 चम्मच जितना। एक गहराई वाला बर्तन लिया है मैंने और इसमें हम डालेंगे अपने चावल और दाल। तो मैं चावल डाल रहा हूँ 1 कप भरकर, क्योंकि पानी में भिगोना है अच्छी तरीके से। और डाल देंगे दाल उड़द की और चने की दाल। 1/4 कप उड़द दाल डाल दी, इसी के साथ ही 1/4 कप चने की दाल डाल देंगे। और हम डालेंगे इसमें मेथी दाना 1 चम्मच। तो चारों चीज़ों को डालने के बाद हम इन्हें पानी में भिगोएंगे पूरे 5 से 6 घंटे के लिए। तो पानी हमें डालना है खूब सारा, इतना कि चने की दाल और उड़द की दाल और चावल अच्छी तरीके से पानी में भीग जाए। पूरे 5 से 6 घंटे तक भिगोने के लिए रख दिया है मैंने। 6 घंटे पूरे हो चुके हैं, दाल और चावल अच्छी तरीके से फूल गए हैं। दबाकर देखेंगे, तोड़कर देखेंगे चावल को कि अच्छी तरह से फूल गए हैं कि नहीं। ये देखिए, आसानी से मैं तोड़ पा रहा हूं चावल को, इसका मतलब है दाल और चावल अच्छी तरीके से फूल गए हैं। अब क्या करेंगे, इसका हम सारा का सारा जो पानी है वो निकाल देंगे और इसे साफ करेंगे पानी से 2 से 3 बार अच्छी तरीके से। पानी मैंने निकाल दिया और अब मैं इसे साफ कर लूंगा। आप चाहें तो हल्का गुनगुना पानी भी ले सकते हैं दाल और चावल को भिगोने के लिए। उससे क्या होगा, 5 से 6 घंटे तक आपको नहीं रखना पड़ेगा, 2 से 3 घंटे में ही आपके दाल और चावल अच्छी तरीके से फूल जाएंगे अगर आप गुनगुना पानी में डालते हैं तो। यहाँ मैंने नॉर्मल पानी लिया था, इसलिए 6 घंटे मैंने इसे भिगो कर रखा। अब क्या करेंगे, इसे पीस कर बैटर बनाएंगे। तो मैंने मिक्सर का जार लिया है, बड़ा वाला जार लिया है। आप चाहें तो छोटा वाला जार भी ले सकते हैं, लेकिन उसमें आपको 2 बार में पीसना पड़ेगा अगर आपके दाल चावल इतने हैं जितने मैंने लिए हैं। तो सारे के सारे मैं डाल दूंगा क्योंकि मेरा बड़ा वाला जार है। और मैं इसे हल्का दरदरा पीसूंगा, एकदम बारीक नहीं, हल्का दरदरा मैं पीस कर तैयार करूंगा अपना बैटर। तो दाल चावल मैंने पूरे डाल दिए। अब क्या करेंगे, पानी डाल देंगे आवश्यकता के अनुसार। तो आधा कप जितना मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि बैटर ना गाढ़ा गाढ़ा रखना है। ढक्कन बंद कर देंगे और पीस लेंगे। तो ये बैटर हमारा तैयार है, इसे एक बोल में निकाल लेंगे। तो मैंने एक ऐसा बर्तन लिया है जिसकी गहराई ज्यादा है और इसमें मैं डाल दूंगा। और अब देखिए आप, मैं इसकी कंसिस्टेंसी दिखाता हूं और एक चीज़ और दिखाता हूं कि कितना दरदरा है। ऐसे आप उंगली पर रखकर देखेंगे ना तो आपको महसूस होगा कि हल्का दरदरा है। एकदम बारीक पीसेंगे तो भी डोसा बढ़िया बनेगा, लेकिन हल्का दरदरा से क्या होता है, थोड़ा क्रिस्पी बनता है। 1 चम्मच चीनी ली है मैंने, वो मैं डाल दूंगा इसमें। चीनी से क्या होगा कि कैरमलाइज होगी और अच्छी तरीके से गोल्डन कलर आएगा। साथ में नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, आधा छोटा चम्मच। और मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से दोनों चीजों को। तो नमक और चीनी अच्छी तरीके से मिल गया है। और बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए आप, मैंने अभी थोड़ा गाढ़ा रखा है क्योंकि बाद में हम जब तवे पर घुमाएंगे तब हमें पानी मिलाकर अच्छी तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। इसे ढककर रख देंगे पूरे 12 से 13 घंटे के लिए, क्योंकि अभी जो है ना सर्दी का मौसम है, ठंड में ज़्यादा देर तक रखना पड़ता है तभी फर्मेंट होगा। पूरे 12 घंटे हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं एक बार। अब आप देख रहे हैं बैटर में कुछ बबल्स दिख रहे हैं आपको, इसका मतलब है कि बैटर हमारा अच्छी तरीके से फर्मेंट हो गया है। अगर गर्मी का मौसम है तो आप
5 से 6 घंटे में ही फर्मेंट हो जाएगा, लेकिन कपड़े से ढककर, प्लेट से ढककर रखना पड़ेगा। गैस पर मैंने एक तवा रख दिया है और तवे को होने देंगे गरम। तवा है मेरे पास नॉन स्टिक। कुछ पानी की बूंदें डाली मैंने। तवा अच्छी तरीके से गर्म है, कपड़े से साफ कर देंगे। और अब क्या करेंगे, गैस बंद कर देंगे क्योंकि तवा कंप्लीटली गर्म हो चुका है। बैटर लेंगे चमचे मैंने बैटर लिया, डाला और हल्के धीरे धीरे घुमाएंगे, आराम से गोल गोल घुमाएंगे। ठीक है, अब क्या करेंगे, गैस कर देंगे ऑन। जैसे डोसा हमारा तवे पर घूम जाएगा, गैस ऑन कर देंगे और डालेंगे इसके ऊपर बटर या फिर देसी घी। मैं यहाँ पर बटर ले रहा हूँ, बटर मैंने डाल दिया है। चारों तरफ लगाएंगे। गैस हमारी सेंटर में लगेगी, इसलिए हम क्या करेंगे, इसे घुमा घुमा कर चारों तरफ गैस को लगाएंगे, जिससे कि डोसा एक जैसा हो, एक जैसा क्रिस्पी बने, गोल्डन ब्राउन कलर आए। तो गैस चारों तरफ लग रही है, इस तरीके से करने पर आप देख सकते हैं, और गोल्डन ब्राउन भी हो रहा है। आप देख सकते हैं डोसा तवे से उठने लगा है ऑटोमेटिकली ही, इसका मतलब है अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गया है। बस रोल कर देंगे इसे। अगर आप मसाला डोसा बनाना चाहते हैं तो अंदर मसाले की स्टफिंग कर दीजिए, आलू के मसाले की। तो ये प्लेन डोसा हमारा बनकर तैयार है। सांभर के साथ, चटनी के साथ आप सर्व कर सकते हैं। तो मैं अब आपको तोड़कर दिखाऊंगा, इसकी आवाज सुनाऊंगा कि कितना क्रिस्पी है। कलर देखिए आप, कितना बढ़िया कलर आया है। ये देखिए डोसा हमारा सिंपल से तरीके से बनाया है हमने। अब आवाज सुन लेते हैं इसकी। तो ये डोसा हमारा तैयार है सांभर और चटनी के साथ, नारियल वाली चटनी के साथ, या फिर लहसुन प्याज की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब क्या करते हैं, बोल में सूजी डाल देंगे हम। आधा कप जितनी मैं सूजी डाल रहा हूँ, और साथ में नमक स्वाद के अनुसार 1/4 छोटा चम्मच, साथ में थोड़ा सा जीरा 1/4 छोटा चम्मच से कम, और पानी डाल देंगे। 1 कप पानी डाल दिया है मैंने, और मिक्स करेंगे। कुछ इस तरीके से हो जाएगा। ये देखिए आप, सूजी को फूलने देंगे हम 15 से 20 मिनट के लिए। तब तक इसे साइड में कर देते हैं। अब क्या करते हैं, पत्ता गोभी लेंगे हम। पत्ता गोभी के थोड़े से पत्ते लिए हैं मैंने 1-2, और कद्दूकस कर लेंगे। पत्ता गोभी कद्दूकस कर ली, साथ में गाजर भी मैंने कद्दूकस कर ली। आप चाहें तो बारीक बारीक काट भी सकते हैं। ये दोनों 1-1 चम्मच जितने हैं, आप देख सकते हैं। और जो बैटर अभी हमने बनाया था दाल और चावल से, उसमें से आधा चम्मच डाल देंगे हम इसमें 15 मिनट बाद। ठीक है, 15 मिनट पूरे हो चुके हैं, तभी मैं डाल रहा हूँ। सूजी फूल गई है 15 मिनट में, ज़्यादा नहीं फूली है, लेकिन हमारे डोसा बनाने लायक फूल गई है। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो ये हमारा रवा डोसा का बैटर तैयार है। गैस पर रखेंगे तवा, जो कि है यहाँ पर नॉन स्टिक। ठीक है, पानी की छींटे डालेंगे, तवा हो गया है गरम। कपड़े से पोंछ देंगे, और इसी के ऊपर हम डाल देंगे अपनी कटी हुई या फिर कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी और गाजर। यहाँ मैंने गैस बंद कर दी है, तभी मैंने ये डाला है गाजर और वो पत्ता गोभी। और अब बैटर डालेंगे इसके ऊपर चमचे की सहायता से। और गैस इस मैंने स्टार्ट कर दी है। और अब क्या करेंगे, इसे सिकने देंगे अच्छी तरीके से। बटर डालेंगे इसके ऊपर। बटर डालने के बाद अच्छी तरीके से सिकने देंगे। आप देखेंगे कि ये गोल्डन ब्राउन होने लगेगा। आपको तवे को ऐसे करना पड़ेगा, तभी ये चारों तरफ गैस लगेगी। आप देख रहे हैं, बस इसे सेट कर देते हैं इस तरीके से। आप चाहें तो इसके ऊपर आलू का मसाला रख सकते हैं। यहाँ पर हम बना रहे हैं रवा प्लेन डोसा। गैस बंद कर देंगे। डोसा हमारा अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो गया है, रवा डोसा। आप देख रहे हैं अच्छा गोल्डन ब्राउन हो रहा है।
बस इसे रोल कर लेंगे। ये देखिए हमारा रवा डोसा। इसे भी आप सांभर और चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बनकर तैयार है कंप्लीटली। तो आज हमने प्लेन डोसा बनाना भी सीख लिया, रवा डोसा बनाना भी सीख लिया। एक तरीका और बताता हूँ, जो हमने कटी हुई गाजर और पत्ता गोभी थी ना, यानी कि कद्दूकस की हुई, वो मैंने बैटर में डाल दी, मिक्स कर दी इस तरीके से, और गरम तवे पर डाल दीजिए ऐसे ही। ठीक है, ऐसे भी आप बना सकते हैं। ये भी तैयार है हमारा रवा डोसा। तो 2 रवा डोसा मैंने बनाकर दिखा दिया आपको। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नहीं अच्छी लगती है वीडियो को डिसलाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो आप कमेंट्स के जरिए मुझे बताना।